Vande Mataram, my dear students. Today's your subject is mathematics and today's our chapter is multiplication. In this today we learn multiplication by one digit number with carrying. अगले वीडियो में हम without carrying देखा था, आज हम सीखेंगे with carrying. Let's see the example of this. Multiply 36 by 2. तो first उसे column में arrange करना है. तो first step is write the numbers in column form as shown. 36, 10s and 1s and multiply by 2. Then second step is multiply the 1s. First 1s ka multiplication. 6 to the 12. So 12. Then after the step is regroup the product in 1s column. Yahan pe 12. So 1 jo bhi 2 1s ki column mein rahega. Aur 1 hai usse कैरी ओवर करना है टेंस की कॉलम में. तो 1 टेंस की कॉलम में चला जाएगा, 2 वंस में रहेगा. देन आफ्टर द नेक्स्ट स्टेप इज मल्टीप्लाई द टेंस. देन मल्टीप्लिकेशन टेंस का करना है. तो 3 टू ज 6 एंड यहाँ पे जो 1 है उसके साथ प्लस करना है. तो 6 प्लस 1 यानी 7. हियर 72. वंस का मल्टीप्लिकेशन फर्स्ट 6 टू इज 12, 2 इज 1, सो हियर राइट एंड 1 कैरी ओवर इन टेंस प्लेस. देन नेक्स्ट टेंस का मल्टीप्लिकेशन 3 टू इज 6 एंड 1 प्लस करना है. तो 6 प्लस 1 7. नेक्स्ट इज लेट अस नाउ मल्टीप्लाई 43 बाय 4. तो स्टेप 1 कॉलम अरेंज, 43 मल्टीप्लाई बाय 4. देन वंस का मल्टीप्लिकेशन 3 फोर ज 12, 2 is right here and 1 is carry over in tens place. Then 4 for the 16. So 16 plus 1 here right 17. So our answer is 172. Let's see example, find the product. 12 multiply by 6. So 2 6 is 12. 2 is right here and 1 is carry over here. 1 6 is 6 plus 1 7. Here right our answer is 72. Next 23 multiplied by 4. The first one's ka multiplication. 4 3 is 3 4 is 12. 2 is right here and 1 is carry over in tens place. 2 4 is 8 plus 1 9. Our answer is 92. Then 25 multiplied by 4. 5 4 is 20. So here write 0 and here carry over 2. 2 4 is 8. 8 plus 2 10. Here write 10. Our answer is 100. Next 32 multiplied by 6. First ones ka multiplication 2 6 is 12. 2 is right here and 1 is carry over tens place. 3 6 is 18. 18 plus 1 19. Here right 19. Our answer is 192. Then next 14 multiplied by 4. 4 4 is 16. 6 and here right 1. 4 1s are 4 plus 1 5. Answer is 56. Next 36 multiplied by 6. 6 6 are 36. 6 is right here and 3 is carry over tens place. 6 3s are 18. 18 plus 3 21. Our answer is 216. Next 29 multiplied by 2. 1's ka multiplication 9 2's are 18. 8 is right here and 1 is carry over in tens place. 2 2's are 4 plus 1 5. 26 multiplied by 3. 6 3's are 18. 8 is right here and 1 is carry over in tens place. 2 3's are 6 and plus 1, 7. Our answer is 78. Next, 34 multiplied by 4. 4 4 is 16. 6 is right here and 1 is carry over tens place. 4 3 is
12 plus 1, 13. Answer is 136. Next is 17 multiplied by 4. 7 fours are 28. 8 is right here and 2 is carry over in tens place. 4 ones are 4 plus 2, 6. Our answer is 68. Next is 54 multiplied by 5. 4 fifths are 20. 0 is right here and 2 is carry over in tens place. 5 fifths are 25. 25 plus 2, 27. Next is 32 multiplied by 5. 2 multiplied by 5. 2 fifths are 10. 0 is right here and 1 is carry over in tens place. 3 fifths are 15. 15 plus 1, 16. Our answer is 160. Next remaining 3 sum, do unself and practice of this. Next is multiplication by 10 and 100. Multiplying any number by 10 means placing 1 0 to the right of the number. कोई भी नंबर का मल्टीप्लीकेशन अगर हम 10 के साथ कर रहे हैं तो वो नंबर के पीछे एक जीरो लगाने से उसका आंसर आ जाएगा. जैसे कि एग्जांपल 7 मल्टीप्लाई बाय 10 यानी 70, तो 7 के राइट में 1 0. 5 मल्टीप्लाई बाय 10 इक्वल टू 50, 5 के राइट में 0. 21 मल्टीप्लाई बाय 10 210, 21 के राइट 0. 55 मल्टीप्लाई बाय 10 इक्वल टू 50, 55 के राइट 0. नेक्स्ट इज मल्टीप्लाइंग एनी नंबर बाय 100 मींस प्लेसिंग 2 0 टू द राइट ऑफ द नंबर. अगर किसी नंबर का मल्टीप्लीकेशन 100 के साथ हम कर रहे हो तो वो नंबर के राइट में 2 0 लगाने से आंसर आ जाएगा. जैसे कि एग्जांपल 8 मल्टीप्लाई बाय 100 इक्वल टू 800, 8 के साइड में 2 0. नेक्स्ट 9 मल्टीप्लाई बाय 100 इक्वल टू 900, 9 राइट में 00. 63 मल्टीप्लाई बाय 100 इक्वल टू 6300, 63 साइड में 2 0. 54 मल्टीप्लाई बाय 100 इक्वल टू 5400, 54 राइट 2 0. देन नेक्स्ट मल्टीप्लाई द फॉलोइंग सॉल्व मेंटली. अभी मेंटली हमें यूज करके इसको सॉल्व करना है. तो 18 मल्टीप्लाई बाय 10, 10 का यूज 10 के साथ मल्टीप्लीकेशन सो 1 0 800. नेक्स्ट 54 मल्टीप्लाई बाय 10 540, 1 0. 63 मल्टीप्लाई बाय 10, 630. 75 मल्टीप्लाई बाय 10, 750. 95 मल्टीप्लाई बाय 10, 950. Remaining do answer. Next is 26 multiplied by 100. So 26 or 2600. 69 multiplied by 100, 6900. 69 double 0. 28 multiplied by 100, 2800. 28 double 0. 75 multiplied by 100, 7500 double 0. 86 multiplied by 100, 86 multiplied by 100, 8600. Next remaining do answer. Next is word problem on multiplication. First is a bag contain 5 books. How many books do 9 bag contain? एक बैग में 5 बुक्स है तो 9 बैग में कितनी बुक्स होगी? तो 5 मल्टीप्लाई बाय 9, तो 5 9 जा 45. तो 9 बैग्स में 45 बुक्स होगी. नेक्स्ट इज देयर आर 8 स्वीट्स इन ईच बॉक्स. एक बॉक्स में 8 स्वीट्स रखिए. How many sweets are there in 3 such box?
एक बॉक्स में 8 स्वीट्स है, तो 3 बॉक्स में कितनी होगी? सॉरी, एक बॉक्स में 8 स्वीट, तो 3 बॉक्स में हाउ मेनी? तो 8 मल्टीप्लाई बाय 3 24. नेक्स्ट इज अ पैकेट कंटेन्स 7 चॉकलेट. हाउ मेनी चॉकलेट डज ईच सच पैकेट कंटेन? एक पैकेट में 7 चॉकलेट्स है, तो 8 पैकेट में कितनी चॉकलेट्स होगी? 8 मल्टीप्लाई बाय 7, 8 7 56. तो 8 पैकेट्स में टोटल 56 चॉकलेट्स होगी. देन अ प्लांट हैज 8 फ्लावर. हाउ मेनी फ्लावर आर देयर इन 6 सच प्लांट्स? एक प्लांट्स में 8 फ्लावर है, तो 6 प्लांट्स में कितने फ्लावर? तो 6 मल्टीप्लाई बाय 8, 6 इज 48. तो 48, 6 प्लांट्स में 48 फ्लावर्स होगी. नेक्स्ट, देयर आर 10 पेंसिल इन अ पैकेट. हाउ मेनी पेंसिल्स विल बी इन 7 पैकेट्स? 1 पैकेट में 10 पेंसिल्स, तो 7 पैकेट में हाउ मेनी? 7 मल्टीप्लाई बाय 10, 10 के साथ मल्टीप्लीकेशन, सो 10 जीरो एडेड इन राइट प्लेस, तो 7 70. नेक्स्ट इज अ बुक शेल्फ कंटेन्स 25 बुक्स. हाउ मेनी बुक्स कैन 7 सच शेल्फ कंटेन? एक बुक शेल्फ में 25 बुक्स है, तो ऐसे 7 बुक शेल्फ में कितनी बुक्स होगी? तो 7 में हाउ मेनी? 7 मल्टीप्लाई बाय 25, तो इसका मल्टीप्लीकेशन 25 मल्टीप्लाई बाय 7, 7 फिफ्स आर 5 एंड 3 कैरी ओवर हियर, 7 फिफ्स आर 35, 5 इज राइट हियर एंड 3 इज carry over in tens place. 7 to the 14, 14 plus 3, 15, 16, 17. So our answer is 175. Next is, there are 16 balls in a box. How many balls are there in 5 box? So 16 multiplied by 5, 6 fifths are 30, 0 is right here and 3 is carry over in tens place. 5 ones are 5 plus 3, 8. Our answer is 18. 16 multiplied by 5 is 18. Next is, there are 12 banana in a bunch. How many bananas are there in 7 bunch? Ek bunch mein 12 bananas hai, toh 7 bunch mein kitne? 12 multiplied by 7. 12 multiplied by 7. 2 7s are 14. 4 is right here and 1 is carry over in tens place. 7 1s are 7 plus 1, 8. Our answer is 84. Here, how many legs do 10 dogs have? Does doggy ke कितने लेग्स होते हैं? एक कुत्ते के 4 लेग्स, तो 10 के कितने? एक के 4 लेग्स होते हैं, तो 10 के कितने होंगे? 10 मल्टीप्लाई बाय 4 इक्वल टू 14. नेक्स्ट, रीड द फॉलोइंग प्रॉब्लम्स, राइट द स्टेटमेंट एंड द आंसर. हियर अ बुक कॉस्ट रुपीज 20. व्हाट इज द कॉस्ट ऑफ 5 सच बुक्स? Book cost rupees 20 है, तो 5 books की equal to rupees 20 multiplied by 5 is equals to 100.
नेक्स्ट इज सॉरी 20 मल्टीप्लाई बाय 5 ईयर जीरो के साथ मल्टीप्लीकेशन 5 मल्टीप्लाई बाय 0 0 5 टू जा 10 तो आवर आंसर आ गया 100. नेक्स्ट देर आर 4 बेड्स इन अ ग्रुप हाउ मेनी बेड्स विल बी 3 सच ग्रुप. एक ग्रुप में 4 बेड्स इन अ ग्रुप एक ग्रुप में 4 बेड्स है तो 3 बुक्स 3 ग्रुप्स में 3 ग्रुप्स इक्वल टू 4 बेड्स मल्टीप्लाई बाय 3 इक्वल टू 4 3 जा 12 बेड्स हो गए 3 ग्रुप्स में. नेक्स्ट इज अ बटरफ्लाई हैज 2 विंग्स हाउ मेनी विंग्स डू 5 बटरफ्लाईज हैव. एक बटरफ्लाई के पास 2 विंग्स है तो 5 बटरफ्लाई के पास कितनी विंग्स होगी. हियर राइट अ बटरफ्लाई हैज 2 विंग्स 2 विंग्स तो 5 के पास 5 बटरफ्लाई इक्वल टू 5 मल्टीप्लाई बाय 2 तो 5 टू जा 10 तो 5 बटरफ्लाई इज 10 विंग्स. The next, if 6 children can sit in one car, how many children can sit in 4 car? एक कार में 6 बच्चे बैठ सकते हैं, तो 4 कार में कितने बच्चे बैठेंगे? एक कार में सीट इन वन कार तो इन 4 कार इक्वल टू 4 मल्टीप्लाई बाय 6 6 4 जा 24 तो 24 चिल्ड्रन सीट इन 4 कार्स. यू आर राइट 24 चिल्ड्रन कैन सीट इन 4 कार. हाउ मेनी लेग्स डू 3 टेबल हैव. यहाँ पे आप लोगों को टेबल दिया है उसके कितने लेग है 4 तो एक टेबल के 4 लेग्स तो 3 टेबल्स के कितने. यू आर राइट 1 टेबल हैव 4 लेग इन 3 टेबल्स 3 टेबल इक्वल टू 3 मल्टीप्लाई बाय 4 4 3 इज 12. यू आर राइट 3 टेबल्स हैव 12 लेग्स. नेक्स्ट इज देयर आर 40 स्टूडेंट्स इन अ क्लास इफ ईच स्टूडेंट गिव्स रुपीज 2 एज पुअर फंड हाउ मच मनी इज कलेक्टेड इन ऑल. एक क्लास में 40 स्टूडेंट्स हैं. अगर एक स्टूडेंट 2 रुपए यानी रुपीज 2 पुअर फंड में दे तो पूरी क्लास में से कितने पैसे इकट्ठे हो गए. तो एक 40 स्टूडेंट्स हैं. एक स्टूडेंट्स 1 स्टूडेंट इक्वल टू 2 रुपीज तो 40 मल्टीप्लाई बाय 2 इक्वल टू 40 मल्टीप्लाई बाय 2 0 0 4 टू जा 8 और आंसर इज 18. 18 रुपीज कलेक्ट हो गए. यू आर राइट रुपीज 80 मनी कलेक्टेड इन ऑल क्लास. नेक्स्ट इज हाउ मेनी डेज आर देयर इन 10 वीक्स. एक वीक में आते हैं 7 डेज. वन वीक इक्वल टू 7 डेज तो 10 वीक्स में कितने. 10 मल्टीप्लाई बाय 7 इक्वल टू 70. यू आर राइट 70. 10 वीक्स में 70 डेज आएंगे. नेक्स्ट इज क्रिएट योर ओन वर्ड प्रॉब्लम यूजिंग द
गिवन मल्टीप्लीकेशन फैक्ट. यहाँ पे एक फैक्ट दिया, 6 मल्टीप्लाई बाय 2 इक्वल टू 12, जिसका यूज करके हमें वर्ड प्रॉब्लम बनानी है और उसका स्टेटमेंट लिखना है. तो हियर राइट अ पेंसिल कॉस्ट रुपीज 2. What is the cost of 6 such pencil? एक पेंसिल की कॉस्ट 2 रुपीज है, तो ऐसी 6 पेंसिल के कितने रुपीज होगी? Let's find this. One pencil cost rupees 2. तो 6 पेंसिल कॉस्ट इक्वल टू रुपीज 2 मल्टीप्लाई बाय 6 इज इक्वल्स टू 12. 12 रुपीज होगी. नेक्स्ट 7 मल्टीप्लाई बाय 5 इक्वल टू 35, उसका वर्ड प्रॉब्लम. तो हियर राइट अ बॉक्स कंटेन 5 balls. How many balls are there? 7 such box. एक बॉक्स में 5 balls हैं, तो ऐसे 7 balls में कितने बॉल्स होंगे? तो राइट द स्टेटमेंट ऑफ दिस. अ बॉक्स हैज 5 balls. द नंबर ऑफ बॉल्स इन 7 बॉक्स इक्वल टू 5 multiplied by 7 इक्वल टू 35. ये राइट, आवर आंसर इज 35 balls 7 बॉक्स में हो गए. नेक्स्ट यू हैव फन एक्टिविटी इन जॉइंट ईच बर्ड विथ करेक्ट ट्रीज. तो यहाँ पे आप लोगों को ट्री में मल्टीप्लीकेशन दिया है और उसका आंसर नीचे बर्ड्स में है, तो उसके साथ आप लोगों को जॉइंट करना है. फर्स्ट सी 4 8 32, तो हियर राइट 32 जॉइंट दिस 32 यहाँ. देन 3 8 24, तो हियर 24 जॉइंट. कंप्लीट ऑफ दिस. एंड नेक्स्ट इज असेस योर सेल्फ. फर्स्ट इज एमसीक्यू, देन सेकेंड इज फाइंड द प्रोडक्ट, एंड लास्ट इज फिल इन द ब्लैंक्स. प्रैक्टिस ऑफ दिस चैप्टर, read the tables and complete this exercise. In next video we will see next chapter of this. Vande Mataram.